नमस्कार, मैं अमित आपका स्वागत करता हूं stnews.co.in में। आज हम लोग लेके आए आपको लखनऊ के लोको में रेलवे, यहाँ पे अपना आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, उत्तर रेलवे इंजन कारखाना चारबाग में आए हुए हैं, जहां नॉर्दर्न रेलवे मेंस यूनियन के लोग जो हैं यहाँ धरना दे रहे हैं अपनी कुछ प्रमुख मांगों को लेकर के, कि जो आपका जैसे कि पेंशन सरकारी नौकरियों में मिलती है और बहुत सी बातें यहाँ पे अभी इनके यहाँ के जो भी इनके पदाधिकारी हैं उनसे बात करेंगे कि क्या इनकी मांगे हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आक्रोश से भरे जो रेलवे के कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर के यहाँ पे डटे हुए हैं। इनसे पूछते हैं कि इनकी प्रमुख मांगे क्या हैं। जिंदाबाद जिंदाबाद। ये बताइए, आप दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं? हमारी रेल कर्मचारियों की तमाम मांगे हैं, जिसमें एनपीएस नया बिल्कुल प्रमुख मुद्दा है हमारा। इसको कहते हैं नेशनल पेंशन स्कीम, जिसके अंदर कोई गारंटीड पेंशन नहीं है। क्या रिटायर होने के बाद क्या उनको पैसा मिलेगा, कितनी पेंशन मिलेगी, सब मार्केट पर, शेयर मार्केट पर डिपेंड है। इसलिए ये धरना मेन इस इशू को लेकर चल रहा है। तमाम और विसंगतियाँ हो गई 7th पे कमीशन में, जैसे फिटमेंट। पुरानी पेंशन में और नई पेंशन में क्या अंतर है? पुरानी पेंशन पर जो भी कर्मचारी कोई भी रिटायर होता है, जिस बेसिक पे रिटायर होता है उसका जस्ट 50% उसको पेंशन के रूप में मिलता है। और नई पेंशन स्कीम में कुछ नहीं पता है, सरकार की तरफ से कुछ भी नहीं बताया जाता है कि कितने पैसे उसको रिटायरमेंट के समय मिलेंगे। ये बहुत बड़ी विसंगति है। इसके लिए पूरे देश में आज ये धरना प्रदर्शन चल रहा है। आप लोग यहाँ पे धरना दे रहे हैं, क्रमिक अनशन भी आप लोग कर रहे हैं, तो इसके अंदर आप लोगों को प्रमुख मांगे क्या है? प्रमुख मांग जो है हम लोगों की, न्यू पेंशन स्कीम को रद्द किया जाए और पुरानी पेंशन बहाल की जाए। पुरानी पेंशन स्कीम से बहुत ही सामाजिक जो है वो जिम्मेदारियां उसमें जुड़ी थी। कर्मचारी अगर डेथ हो जाता तो उसकी विधवा लड़की, उसकी पत्नी, उसके जो बच्चे, उनको वो सुविधा होती थी। नई पेंशन में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। इसलिए 40 साल 35 साल नौकरी करने के बाद कोई कर्मचारी रिटायर होगा तो भीख मांगने की स्थिति में होगा नई पेंशन स्कीम के तहत, क्योंकि नई पेंशन में पैसा शेयर मार्केट में लगाने की बात हो रही, जो बिल्कुल ही नाजायज़ है। तो प्रमुख मांगे आपकी पेंशन को ही लेके हैं कि है पेंशन के साथ फिटमेंट फार्मूला, इसमें भी जो ग्रेड पे हमको 1800 दिया गया, इसको भी बढ़ाने की बात हो रही होनी चाहिए, क्योंकि कम है। उसके बाद निजीकरण जो घुस रहा है रेलों के अंदर, उससे रेल की सुरक्षा को खतरा उत्पन्न हो रहा है। ठेकेदार को उतना टेक्निकल नॉलेज नहीं है जितना ठेकेदारी इसमें दिनों दिन घुसती जा रही है, तो सुरक्षा को भी खतरा है। तो यहाँ पे जितने भी लोग हैं वो सब नई पेंशन वाले हैं कि पुरानी पेंशन वाले? नई को खतरा है, साथ ही साथ पुरानी को भी खतरा है। नई जब 51% लोग नॉन पेंशनर हो जाएंगे, उस दिन 49% पुराने रह जाएंगे, उस दिन उनकी ऑटोमेटिक खतरे में आ जाएगी। इसलिए हमको पहले नई को बहाल कराना है ताकि पुराने वाले सेफ रहें। आपका क्या नाम है? राकेश शुक्ला। तो यहाँ पे आप कितने बजे से धरना दे रहे हैं? 8 बजे से। 8 बजे से। तो आप लोग की ये जो मांगे हैं आप लोगों ने किसी अपने अधिकारी के सामने रखी है? अभी तीसरे दिन जो 10 तारीख को जो है मेमोरेंडम एक जो दिया जाएगा जो अधिकारी को, तो फिर जो सारी मांगे रहेंगी और वो जो दिया जाएगा। तो आपका क्या नाम है? निशात हाशमी। यहाँ कितने बजे से? सुबह 8 बजे से हम लोग धरना दे रहे हैं। हम लोगों की सरकार से ये मांग है कि हम लोग की नई पेंशन को ख़त्म कर दिया जाए और पुरानी पेंशन को चालू कर दिया जाए। तो आप नई पेंशन से संबंधित हम नई पेंशन स्कीम में, आपको क्या लगता है कि नई पेंशन से क्या खतरा होगा? नई पेंशन तो सीधे हम लोग की शक्ति को वो हनन कर दिया गया है। पुरानी पेंशन है, सिक्योरिटी है, उसके साथ हर चीज़ है। तो हम लोग की यही मांग है कि हम लोग को पुरानी पेंशन में ला दिया जाए। तो आपका क्या नाम है? पूनम शुक्ला मेरा नाम। तो ये आपका जो, यानी कि आप तो पुरानी पेंशन से होंगी, तो आपको क्या लगता है कि पुरानी पेंशन ज़्यादा अच्छी है कि नहीं? पुरानी पेंशन बशर्ते अच्छी है, इसलिए से हमारा बुढ़ापा सिक्योर रहता है। कल को कोई साथ दे ना दे, लेकिन हमारी पेंशन हमारे साथ होती है, तो इससे हम कहीं भी जाएं, कहीं भी कम से कम हमारे हाथ में पैसा रहता है, हर महीने आता है। अब पुरानी पेंशन में एक साथ जो भी 1/3 मिल जाएगा, उसके बाद वो क्या होगा उसका अभी तक भी लोग बच्चे नहीं जान पा रहे हैं कि मेरा कितना पैसा कट जाता है, कितना कहाँ जमा होता है, बिल्कुल नहीं पता होता। इसलिए हमारी मांग है कि ये नए बच्चों को पुरानी पेंशन फिर से बहाल करी जाए।
तो आपके कितने, यानी कि आप रिटायरमेंट के कितने साल आपके बचे हुए? 2 साल बचे हैं। तो आप क्या, यानी कि सरकार से क्या उम्मीद करती हैं कि नई पेंशन या पुरानी पेंशन कौन सी अच्छी रहेगी? नहीं, सरकार से हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारी जो न्यू पेंशन स्कीम है पुरानी पेंशन स्कीम में आ जाए। अच्छा, हाँ, वो तो आप सबकी यही मांग है कि जी हाँ, सभी की ये मांग, पुरानी पेंशन। तो यहाँ पे जैसे लोग अपनी मांग कर रहे हैं कि पुरानी पेंशन ही बनी रहे। यहाँ एक और वरिष्ठ नागरिक से बात करते हैं जो यहाँ कर्मचारी हैं और उनके बारे में क्या कहना है। तो ये आपका यानी क्या नाम है? जयराम वाजपेयी। ये जो यहाँ पे धरना हो रहा है अपनी मांगों को लेकर के, नई पेंशन और पुरानी पेंशन, तो आपको क्या लगता है कि पुरानी पेंशन सही है कि नहीं? पुरानी सही, तभी तो धरना हो रहा। नई जो है बंडल है। तो ये यानी कि जो आप लोगों के यहाँ अधिकारी हैं, इसका संज्ञान आप लोगों ने यहाँ कुछ कोई मतलब नहीं है। ये आप लोग ये उम्मीद किससे, माननीय प्रधानमंत्री जी से कर रहे हैं? ये प्रधानमंत्री नहीं, इससे जो पंडित अटल बिहारी वाजपेयी ने पेंशन ये नए लाए थे 1-1 2004 से, वही गोड़ गए थे। अब उनकी जगह मोदी आए, तो मनमोहन सिंह ने भी कुछ नहीं किया, मोदी देखो क्या करते हैं। लेकिन ये आपको बता दें, करा के रहेंगे चाहे जो करना पड़े। दूसरे नई पेंशन और पुरानी पेंशन को जो अभी आपने प्रश्न किया, तो नई पेंशन का जो रूल है 10% जो सैलरी से पैसा काटा जा रहा है वो कहाँ जा रहा है इसका कोई पता नहीं। ये कहते हैं उस पैसे से हम आपको पेंशन देंगे, लेकिन यही पता नहीं है कि वो पैसा जा कहाँ रहा है। तो यहाँ पे आप नई पेंशन के हैं कि पुराने? पुरानी पेंशन है। तो यहाँ पे जैसे कि ये लोग अपनी पुरानी पेंशन को ले करके पूरा यानी कि मांग कर रहे हैं कि उनकी पुरानी पेंशन बनी रहे। इसी के साथ वीडियो जर्नलिस्ट अरविंद के साथ मैं अमित आपसे इजाज़त चाहता हूँ। धन्यवाद। दीपा शुक्ला। तो आप लोग पुरानी और नई पेंशन के यहाँ पे धरना दे रहे हैं, तो आप किस उसमें पेंशन के उसमें हैं? हम पुरानी पेंशन से। पुरानी। तो आपके रिटायरमेंट को जैसे कितने साल बचे हैं? अभी 10 साल है। तो आप पुरानी से हैं कि नई से? पुरानी से हैं। आपका क्या नाम है? मेरा नाम श्रीमती शैलेश शुक्ला है। जो अपनी मांगों को लेकर के आप लोग धरना दे रहे हैं, नई और पुरानी पेंशन, तो दोनों में क्या अंतर है? दोनों में तो देखिए ज़मीन आसमान का अंतर है। एक विधायक हो, चाहे MLA हो, चाहे MP हो, एक बार जीत के आ जाता है, वो चाहे 5 साल ही क्यों ना रहे, उसको बराबर पेंशन मिलती है। हम यहाँ अगर 18 साल की उम्र में नौकरी पे आते, 42 साल जॉब करते हैं, तो हमें पेंशन के नाम पर कुछ नहीं है। उसमें वजह यह है कि हमारा पैसा कहाँ जा रहा है, क्या कहाँ लग रहा है, कहाँ नहीं लग रहा है, उसका कोई ब्यौरा नहीं है। दूसरी चीज़ ये है कि कल को जब हम रिटायर हो जाएंगे तो मेरी रोजी रोटी का साधन क्या है, सरकार की इसकी जिम्मेदारी है होनी चाहिए। उनके पास इसका कोई जवाब नहीं है। वो बोलते हैं हम ये सुविधा देंगे, वो सुविधा देंगे, लेकिन कहीं लिखित में कहीं भी नहीं है। जो पुरानी पेंशन में है उन लोगों को कम से कम ये आस तो है कि हम बूढ़े होने के बाद नाती पोते, बेटा बेटी, बहू हमको जिंदा रखेंगे केवल पेंशन के लिए। नई पेंशन में तो जब आपके पास पैसा ही नहीं होगा तो आपको तो घर वाले लात मार के निकाल देंगे, ना आपको पूछेंगे, ना आपको दवा की ज़रूरत वो पूरी करेंगे, ना किसी चीज़ की। और एक उम्र के बाद हमको दवाइयों की भी ज़रूरत होती है और परिवार के सहारे की भी ज़रूरत होती है। तो आपका यानी कहने का मतलब है पुरानी पेंशन सबसे अच्छी है, नई को ख़त्म? हाँ, बिल्कुल नई को ख़त्म करना चाहिए। हम लोग इसका नई पेंशन स्कीम का पुरजोर विरोध करते और सरकार तक ये अपनी आवाज़ पहुँचाने की इसीलिए हम लोग आज धरना प्रदर्शन कर रहे हैं कि हमको पुरानी पेंशन फिर से बहाल की जाए। आप किस पेंशन से? सर हम न्यू पेंशन स्कीम से हैं। 1-1 2004 के बाद जो भी लोग भर्ती हुए हैं वो सब न्यू पेंशन स्कीम है। तो आपको क्या लगता है कि न्यू पेंशन जो है वो सही है कि गलत? सर टोटली गलत है। ना तो इसमें कोई सिक्योरिटी है, इसमें हमारा पैसा शेयर बाजार में लगाया जाता है। कई बार हमें कंपनी पता भी नहीं चलती कहाँ हमारा पैसा लग रहा। तो क्या गारंटी है कि रिटायरमेंट के समय पे हमें एक निश्चित रकम मिलेगी? कोई गारंटी नहीं। कल को बाजार खत्म हो जाए, डूब जाए, तमाम घोटाले हो रहे हैं, लेके पैसे भागे, कोई भाग जाए तो क्या होगा बताइए। तो आपके किस सन की भर्ती? सर मैं तो 2013 की भर्ती हूँ, 2013 की। क्या नाम है आपका? VK पारू। तो
आप नई पेंशन से हैं कि पुरानी? पुरानी पेंशन से हैं, लेकिन तो आपको क्या लगता है कि नई पेंशन अच्छी है कि पुरानी? नई पुरानी पेंशन बिल्कुल गारंटेड पेंशन है, और हम सबको नए युवा आ रहे हैं 2004 के बाद, उन सबको भी जो है पुरानी पेंशन दी जाए और नई पेंशन को जो है ख़त्म कर दी जाए। क्या नाम है आप? दीपक यादव। दीपक यादव। तो आप नई पेंशन से हैं पुरानी? नई पेंशन में। तो आपकी किस सन में भर्ती हुई? 2013। तो यानी कि आपको क्या लगता है कि इस आपकी पुरानी पेंशन अच्छी कि नहीं? नई तो बेकार ही है, पुरानी ही सही थी। उसमें गारंटी थी, इसमें कोई गारंटी नहीं है। पैसा कहाँ लगा कहाँ गया कोई पता ही नहीं है। क्या नाम है आपका? सत्येंद्र शर्मा। तो आप पुरानी पेंशन से नहीं? हम लोग तो नई पेंशन में। नई पेंशन से आप लोग क्या यानी कि नई पेंशन हटाने के लिए क्या मांगे आप? नई पेंशन हटाने के लिए हम लोग की पूरी ताकत लगाई हुई, नई पेंशन खत्म करके पुरानी पेंशन बहाल की जाए, उसी क्रम में हम लोग धरना दे रहे हैं। आपका क्या नाम है? अनुज मिश्रा। नई पेंशन से पुरानी पेंशन से हम लोग नहीं, हम लोग नई पेंशन सभी लोग बैठे, जितने यूथ हैं यहाँ पे ज़्यादातर 80% यूथ जो बैठा हुआ सब नई पेंशन से है। तो 2004 से के बाद जो भी आए हैं नई पेंशन में सभी आए हैं, और सभी की मांगे यही हम लोग इसीलिए बैठे हुए हैं कि पुरानी पेंशन लागू की जाए, नई पेंशन को रोक के पुरानी पेंशन लागू की। ये जो हमारा लोगों का 72 घंटे का जो क्रमिक अनशन जो पीछे बैनर लगा हुआ आप देख रहे होंगे, ये बेसिकली पूरे एनपीएस पे डिपेंड है। हम लड़ाई लड़ रहे हैं और मांगे भी इस पे लिखी हुई देख रहे होंगे, लेकिन जो न्यू पेंशन स्कीम जो है, न्यू पेंशन स्कीम, ये कर्स हो गया है 2004 जनवरी 2004 के बाद। जो भी एम्प्लाई रेलवे हो चाहे स्टेट का हो, कहीं पर भी अगर सरकारी कर्मचारी वो बनता है तो उसको कोई भी प्रकार की पेंशन फिक्स नहीं है कि क्या मिलेगा, 10 रुपये मिलेंगे कि 1000 रुपये मिलेंगे, कुछ नहीं फिक्स है। और यही जितने इंटरव्यू आप लिए पुरानी पेंशन पर कोई आदमी अगर 50,000 रुपये पर रिटायर होता है तो 25,000 उसकी पेंशन फिक्स है, मालूम है उसको कि मुझे 25,000 रुपये मिलेगा। एनपीएस पे पता ही नहीं है कि क्या मिलेगा। इसलिए ये पूरे ऑल इंडिया लेवल पर, ये केवल लखनऊ में इस वर्कशॉप में नहीं, ये पूरे भारतीय जितना पूरे भारत के अंदर जितनी यूनिट्स है, जितने जोन है, सब जगह पर ये आज धरना और प्रदर्शन चल रहा है। ये भारत सरकार के खिलाफ हमारे तमाम फोरम है, सरकार से वार्ता तंत्र के पीएनएम है, तमाम प्रकार के लेवल के हमारे फोरम, जब सारे फोरम पे वार्ता हो जाती है, हमारे ऑल इंडिया रेलवे मेंस फेडरेशन के महामंत्री कामरेड शिवपाल मिश्र जी, जो हर तरीके से पहले कोशिश करते हैं कि निगोशिएशन हो वार्ता का। जब निगोशिएशन नहीं होती है तभी डिमॉन्स्ट्रेशन की नौबत आती है। भारत सरकार को लगातार समझाने का काम हो रहा है कि आप इस जायज़ मांगों को समझें। भारत सरकार ने कमेटी बनाई है, उसकी कोई रिपोर्ट नहीं आ पा रही है, इसलिए आखिर ये भारत सरकार पे समझाने और दबाव बनाने के ही काम में ये धरना प्रदर्शन किया जा रहा है, ताकि जो नया बच्चा आ रहा है उसको पता ही नहीं है रिटायरमेंट के बाद हमें क्या मिलेगा, मिलेगा नहीं मिलेगा कुछ नहीं पता। इसीलिए ऐसे 7th पे कमीशन आता है, उसमें एक फिटमेंट फार्मूला फेडरेशन ने दिया 3.11 और सरकार ने दे दिया 2.57, जो कि बहुत कम हो गई सभी की सैलरी। इसकी वजह से ये उनको सरकार को बताने का, जो कि बड़ी शांतिपूर्वक धरना हर जगह पर चल रहा होगा, कहीं पर कोई ऐसा नहीं कि कोई एजिटेशन की नौबत आए, समझाने का प्रयास कर रहे हैं हम लोग कि भाई आप देख लीजिए कि क्या दिक्कतें हमारे नए बच्चों के साथ आ रही है। उनकी नौकरियां, जो सोशल सिक्योरिटी सबसे बड़ा शब्द है किसी भी एम्प्लाई के लिए, अगर सरकारी है तो सोशल सिक्योरिटी के लिए वो बनता है सरकारी कर्मचारी, नहीं तो प्राइवेट कारखानों में सोशल सिक्योरिटी नहीं होती है। आज सोशल सिक्योरिटी चली गई है। ये पेंशन जो एनपीएस है ना, इसमें फैमिली पेंशन नहीं होती है। इसमें एक चीज़ ये भी समझने की जरूरत है कि फैमिली पेंशन में अगर वो कर्मचारी की डेथ हो गई तो उसके बाद उसकी पत्नी है, उसकी पत्नी के बाद उसकी बेटी या बेटा है, उसकी एक एज है कि बेटी 25 साल या उसकी शादी जब तक मतलब 25 साल तक का उसका है, ये सारे लाभ जो मिलते थे फैमिली पेंशन में उन सबको वंचित कर दिया गया जो नए। और एक तरफ युवा भारत, युवा सोच की बात की जाती है और युवाओं के साथ ही अत्याचार हो रहा है। तो हम जो पुराने लोगों को भी आप देख रहे हैं बैठे हुए, ये उनका भी साथ दे रहे हैं, वो हमारा साथ कि अगर उनका मिलेगा, कल को ये भी हो सकता है कि जो पुराने मिलते आ रहे हैं लोग, तो उनका क्या होगा ये भी नहीं मालूम है कि उनको मिल पाएगी कि नहीं मिल पाएगी। इसलिए केवल सरकार को एक चेताने का काम किया जा रहा है इन धरना प्रदर्शन के माध्यम से। पूरे भारत के अंदर, पूरे हिंदुस्तान के अंदर ये सारे जोन में चल रहा है कि भाई इसको चेतो, समझो और इस पर एक निर्णय लेते हुए आप बहुत कुछ देने का काम कर सकते हैं। और हमारे नए बच्चों को जो न्यू पेंशन स्कीम में कवर हो रहे हैं, उनको एक गारंटीड पेंशन देने की बात है। इसीलिए आज ये धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। ऑल इंडिया रेलवे मेंस फेडरेशन हमारा सबसे बड़ा वो है, उन्हीं के हम लोग घटक हैं। नॉर्दर्न रेलवे मेंस यूनियन अलग अलग जगहों पर अलग अलग टाइप से बोलते हैं। उनके आह्वान पर कामरेड शिवपाल मिश्रा जी महामंत्री हैं, उनके आह्वान पर आज पूरे भारत के अंदर ये प्रदर्शन चल रहा है।
ये बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब करिए हमारे ST न्यूज़ चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिलती रहे हमारी ताज़ी खबरें।